नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे YouTube चैनल प्रकाश लाठी में स्वागत है। दोस्तों, आज हम जानेंगे टोरेक्स सिरप का उपयोग कैसे करना है। आप सभी जानते हैं टोरेक्स सिरप का एक कफ का सिरप है, यानी कि खांसी का सिरप है। इसमें लिखा है अलविदा खांसी, जिसे आप खांसी में उपयोग कर सकते हैं इसका उपयोग। लेकिन खांसी अलग अलग प्रकार के होते हैं। ये कौन से वाले खांसी में उपयोग में आता है, इसको जानने के लिए इसके इंग्रेडिएंट मतलब इसका फार्मूला जो होता है उसको जानेंगे। इसमें डिफाइन हाइड्रामीन हाइड्रोक्लोराइड, टार्पिन हाइड्रोक्लोराइड, अमोनियम क्लोराइड एंड सोडियम सिट्रेट मिला हुआ है दोस्तों। इसका मात्रा इसमें डिफाइन हाइड्रामीन का 12.5 mg, टार्पिन हाइड्रेट का 7.5 mg, अमोनियम क्लोराइड का 125 mg और सोडियम सिट्रेट इसमें मिला है 55 mg। दोस्तों, ये एक 100 ml का सिरप है, जिसका प्राइस आपको 126 रुपये MRP है। तो दोस्तों, टोरेक्स कफ सिरप का उपयोग सूखे खांसी के लिए किया जाता है और यह आपको कोई भी मेडिकल स्टोर में अवेलेबल मिल जाता है। आप इसे बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के भी आपने जाकर ले सकते हैं, आसानी से आपको मिल जाता है। जानते हैं दोस्तों, टोरेक्स सिरप के अंदर में सिरप का कलर कैसा होता है, उसका पैकेजिंग कैसा होता है। तो दोस्तों, इस टाइप का रहता है अंदर का। 100 ml का है ये। आपको 60 ml का भी मिल जाता है, जिसको आपको 86 रुपये में मिल जाता है। और इसी में दोस्तों टोरेक्स में वेट कफ का भी अलग आता है। और ये सूखा खांसी के लिए, खास जो सूखा खांसी जो खरखरी खांसी कहते हैं ना, और साथ में बलगम भी आता है, उसके लिए यह बेहतरीन सिरप है। तो दोस्तों, जिसको भी खरखरी वाला सूखी खांसी आ रही है, जिसको मतलब बार बार रात में ज़्यादा खांसते हैं, उनके लिए यह सिरप बहुत ही बेहतरीन है। तो दोस्तों, आज का वीडियो आपको कैसा लगा? यदि आपको वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। जिनको खांसी से जो पीड़ित इंसान है उसके साथ ज़रूर शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। दोस्तों अब जानते हैं इसका उपयोग कितना करना है। एडल्ट में 10 ml सुबह और रात में सोने के टाइम में इसका पीना है 10 ml, और बच्चों में इसका 5 ml जो 12 साल तक बच्चे हैं उनके। और इसका उपयोग दोस्तों जो 6 साल से जो छोटे बच्चे होते हैं उनमें नहीं करना होता है। यह 6 साल से बड़े जो बच्चे हैं सिर्फ उनके लिए है। और 6 से 12 5 ml और 12 से 15 7.5 ml, और उसके बाद 17 से आगे ऊपर अपना रहेगा पूरा 10 ml। तो दोस्तों, इसका उपयोग सुबह शाम 2 टाइम करना होता है। और दोस्तों, यदि आपको किसी प्रकार का कोई समस्या हो तो कमेंट कर ज़रूर पूछें। धन्यवाद दोस्तों।